प्रभु श्री राम के चरणों की वंदना के साथ स्वागत है आप सभी प्रिय दर्शकों का सच्ची कहानियों की श्रृंखला में। परम सौभाग्यशाली होते हैं वो जीव, वो पुरुष जिनका अंत समय में प्रभु श्री राम के श्री चरणों में स्वतः ही मन रम जाता है, स्वतः ही स्मरण हो आता है प्रभु के उन चरणों का जिनसे मोक्ष प्राप्त होता है। भक्ति भाव से भरपूर और हृदय को द्रवित करने वाली यह सच्ची कहानी है प्रेमी जटायु जी की। श्री राम कहते हैं, लक्ष्मण सर्वत्र यहाँ तक कि पशु पक्षी आदि योनियों में सूरवीर शरणागत रक्षक धर्मपरायण साधुजन मिलते हैं। प्रजापति कश्यप जी की पत्नी विनता से 2 पुत्र हुए, अरुण और गरुड़। इनमें से भगवान सूर्य के सारथी अरुण जी के 2 पुत्र हुए, संपाति और जटायु। बचपन में संपाति और जटायु उड़ान की होड़ लगाकर ऊंचे जाते हुए सूर्य मंडल के पास तक चले गए। असहाय तेज न सह सकने के कारण जटायु तो लौट आए, किंतु संपाति ऊपर ही उड़ते गए। सूर्य के अधिक निकट जाने पर संपाति के पंख सूर्य ताप से भस्म हो गए। वे समुद्र के पास पृथ्वी पर गिर पड़े। जटायु लौटकर पंचवटी में आकर रहने लगे। महाराज दशरथ से आखेट के समय इनका परिचय हो गया और महाराज ने इन्हें अपना मित्र बना लिया। वनवास के समय जब श्री राम जी पंचवटी पहुंचे तब जटायु से उनका परिचय हुआ। मर्यादा पुरुषोत्तम अपने पिता के सखा गीधराज का पिता के समान ही सम्मान करते थे। जब छल से स्वर्ण मृग बने मरीचि के पीछे श्री राम वन में चले गए और जब मरीचि की कपटपूर्ण पुकार सुनकर लक्ष्मण जी बड़े भाई को ढूंढने चले गए, तब सूनी कुटिया से रावण ने सीता जी को उठा लिया। बलपूर्वक रथ में बैठाकर वह उन्हें ले गया। श्री विदेहराज द्विता का करुण क्रंदन सुनकर जटायु क्रोध में भर गए। वे ललकारते धिक्कारते रावण पर टूट पड़े और एक बार तो राक्षस राज के केस पकड़कर उसे भूमि पर पटक दिया। जटायु वृद्ध थे, वे जानते थे कि रावण से युद्ध में वे जीत नहीं सकते, परंतु नश्वर शरीर राम काज में लग जाए इससे बड़ा सौभाग्य और क्या होगा। रावण से उनका भयंकर संग्राम हुआ। अंत में रावण ने उनके पंख तलवार से काट दिए। वे भूमि पर गिर पड़े। जानकी जी को लेकर रावण भाग गया। श्री राम विरह व्याकुल जानकी जी को ढूंढते वहां आए। जटायु मरणासन्न हो रहे थे। उनका चित्त श्री राम के चरणों में लगा था। उन्होंने कहा, राघव, राक्षस राज रावण ने मेरी यह दशा की है। वही दुष्ट सीता जी को लेकर दक्षिण दिशा की ओर चला गया है। मैंने आपके दर्शन के लिए ही अब तक प्राणों को रोक रखा था। अब वे विदा होना चाहते हैं, आप मुझे आज्ञा दें। श्री राघव के नेत्र भर आए। उन्होंने कहा, आप प्राणों को रोकें, मैं आपके शरीर को अजर अमर तथा स्वस्थ बनाए देता हूँ। जटायु जी परम भागवत थे, शरीर का मोह उन्हें था ही नहीं। उन्होंने कहा, श्री राम, जिनका नाम मृत्यु के समय मुख से निकल जाए तो अधम प्राणी भी मुक्ति प्राप्त कर लेता है, ऐसी आपकी महिमा श्रुतियों में वर्णित है। आज वही आप प्रत्यक्ष मेरे सम्मुख हो, फिर मैं शरीर किस लाभ के लिए रखूं। दयाधाम श्री राम भद्र के नेत्रों में जल भर आया। वे कहने लगे, तात, मैं तुम्हें क्या दे सकता हूँ? तुमने तो अपने ही कर्म से परम गति प्राप्त कर ली है। जिनका चित्त परोपकार में लगा रहता है उन्हें संसार में कुछ भी दुर्लभ नहीं है। अब इस शरीर को छोड़कर आप मेरे धाम पधारें। श्री राम ने जटायु को गोद में उठा लिया था। अपनी जटाओं से वे उन पक्षीराज की देह में लगी धूलि झाड़ रहे थे। जटायु ने श्री राम के मुख कमल का दर्शन करते हुए उनकी गोद में ही शरीर छोड़ दिया। उन्हें भगवान का सारूप्य प्राप्त हुआ। वे तत्काल नवजलधर सुंदर पीतांबरधारी चतुर्भुज तेजोमय शरीर धारण करके वैकुंठ चले गए। जैसे सतपुत्र श्रद्धापूर्वक पिता की अंत्येष्टि करता है, वैसे ही श्री राम ने जटायु के शरीर का सम्मान पूर्वक दाह कर्म किया और उन्हें जलांजलि देकर श्राद्ध किया। पक्षी राज्य के सौभाग्य की महिमा का पार कहाँ।
त्रिभुवन के स्वामी श्री राम, जिन्होंने दशरथ जी की अंत्येष्टि नहीं की, वे जटायु की अंत्येष्टि विधि पूर्वक करते रहे। उस समय उन्हें श्री जानकी जी का वियोग भी भूल गया था। जटायु जी की अंत्येष्टि करते समय प्रभु श्री राम जी को यह भी स्मरण नहीं रहा कि वह किस कार्य के लिए वहां आए हुए हैं। धन्य है प्रेमी जटायु जी, जिन्होंने प्रभु श्री राम की गोद में अपने इस नश्वर शरीर का त्याग किया और उन्हीं की सेवा में उसे समर्पित कर दिया। परम सौभाग्यशाली रहे। प्रिय भाई बहनों, प्रभु के श्री चरणों में अपने ध्यान को लगाए रखिए। उनके चतुर्भुज स्वरूप का ध्यान करते रहिए जब जब समय मिले, और जब समय नहीं है तो फिर 16 महामंत्र, इस काली संतड़ उपनिषद में आए हुए महामंत्र का जप करते रहिए। प्रभु के दर्शन भी अवश्य होंगे यदि हमारा चित्त कोमल हो जाए, पवित्र हो जाए। आइए एक बार प्रभु के श्री चरणों का स्मरण करते हुए उनसे विनती करते हैं कि अपने कर्म फल के द्वारा निर्दिष्ट की हुई जिस किसी भी योनि में हमें जन्म लेना पड़े, हे ऋषिकेश, वही उसी जन्म में तुम्हारे प्रति, आपके श्री चरणों के प्रति हमारी भक्ति बनी रहे। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। मिलते हैं अगली किसी सच्ची कहानी के साथ। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए और विनती करता हूँ प्रभु से कि किसी प्रकार की त्रुटि के लिए मुझे क्षमा करने की कृपा करें, और अपने सभी प्रिय भाई बहनों से, प्रिय दर्शकों से भी मेरी है विनम्र विनती है, किसी प्रकार की त्रुटि हुआ करे तो उसे मुझे क्षमा करने की कृपा करें, और कमेंट में अपना सुझाव अवश्य दिया करें।